दुनिया चमत्कारों से भरी पड़ी है। अब उत्तर प्रदेश के बलिया जिले से क्या खबर निकल के आती है कि एक भैंस को बछड़ा हुआ है। अब आप कंफ्यूजन में हो गए होंगे। तो गाँवना वाले तो बहुत प्यार से समझ जाते हैं, हम जो ना बहन कहे एक बहुत प्यार से समझ जाते गांव वाले। लेकिन जो नहीं शहर वाले होते हैं, इनके लिए हम बता देना चाहते हैं, गाय का जो बच्चा होता है बेबी, उसे बछड़ा कहते हैं। लेकिन जो भैंस का बच्चा होता है बेबी, उसे पड़वा कहते हैं। यानी मेल को पड़वा और फीमेल को पड़िया कहते हैं। तो उसे पड़वा और पड़िया नहीं हुआ, उसे बछवा हुआ है। तो डॉक्टरों का भी कहना है, डॉक्टर भी आए वहाँ पे चेक किए, तो उनका भी कहना है कि कभी कभी ऐसा हो जाता है सीमेन की वजह से, ऐसा हो सकता है। ये कलयुग है, कुछ भी हो सकता है।